दोस्तों, एक लड़का रखवाली कर रहा था और दूसरा लड़की को प्रपोज करने जा रहा था। तभी मंगलवा चारों तरफ देखकर बोलता है, प्रपोज करो। जैसे ही प्रपोज करने चलता है, उतने में ही उस लड़की का भाई आ जाता है। तो मंगलवा उसे देखकर भाग जाता है। तो अटलवा को बहुत गुस्से में देखता है, फिर जोर से एक तमाचा मार देता है। तो अटलवा दूर जाके गिरता, हेयर लड़की को लेकर चल जाता है। तभी मंगलवा आकर अटलवा को समझाता है, फिर दुनिया से चले आते हैं। फिर उसके बाद अटलवा उसके होटल पे बड़े बड़े दूध लगाकर जाता है। फिर एक मौलाना के पास बैठकर दुपट्टा हटा देती है। तो एक मौलाना इतने बड़े दूध देखकर चौंक जाते हैं। तो दोस्तों, प्लीज लाइक और सब्सक्राइब